ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਪੂਰਾ ਹੋਏਗਾ ਜੀ ਹੁਣ ਇਹ ਮਨ ਨੂੰ ਬਾਗੀ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਓਨੇ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹੀ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕਦਮ ਗਲਤ ਕਦਮ ਚੁੱਕਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੋਝ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਚੁੱਕਣਾ ਪਊਗਾ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਘੰਟੀ ਵਜਾਊਗਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਭੱਜਾਂਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਘੰਟੀ ਵਜਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਦੂਜੇ ਭੱਜਣਗੇ ਹੁਣ ਗੁਲਾਮ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਣੇ ਹਾਂ ਨਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਮਨ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬਾਗਡੋਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਲੈਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣਾ ਭਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਸਾਡਾ ਭਲਾ ਕੌਣ ਕਰੂਗਾ ਬੇਟਾ ਜੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਲਈਏ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਹੈ ਉਸ ਤਰਫ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਤੋਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲਈਏ ਮਨ ਰੱਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਜੀ ਕੋ ਫਿਰ ਚਾਹਤ ਬਣੀ ਰਹਿੰਦੀ ਉਹ ਜੀ ਬੇਟਾ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਜਿੰਨਾ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਓਨੀ ਇਹਦੀ ਚਾਹਤ ਵਧੂਗੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸੋਚੀਏ ਨਾ ਕਿ ਪਿਆਰ ਕਦੇ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵਿਰਹ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਵਧੂਗੀ ਮਨ ਬੜਾ ਤਾਕਤਵਰ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਮੀ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਇਹ ਮਾਲਕ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਜੇ ਉਹਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਈਏ ਬੇਟਾ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਬਚਨ ਕਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਦਿਆ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਵਕੂਫੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਪਾਪ ਔਰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਐਸੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਸੇਵਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਕੀ ਜੋ ਮਕਸਦ ਹੈ ਭੈਣ ਸਿੰਘ ਦਾ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਾਂ ਔਰ ਰੱਬ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਲੈ ਸਕਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਲੁਕਣ ਛੁਪੀ ਖੇਡਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਂਜੀ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੁਕ ਗਿਆ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੁਕ ਗਿਆ ਡਰ ਪਾਪ ਔਰ ਗੁਨਾਹ ਪਿੱਛੇ ਡਰਾਉਂਦੇ ਜੀ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਪਾਪਾਂ ਔਰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਡਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹਰੇਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ बाबा जी मुझे नामदान लिए हुए 11 साल हो गए हैं तो शुरू में मेरे से कुछ गलती हो गई थी तो वो गलती मुझे अभी भी सताती है और जब मैं कभी भजन में भी कभी इतना परेशान करती है तो मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ बेटा गलतियाँ भी आपा ही करनी है किसी और ने तो नहीं करनी है इंसान तो है ही गलतियाँ का पुतला मगर गलती करके जो सीखांगे उस चीज़ को अपनी करनी विच जाहिर करांगे मालिक की बख्शिश ही बख्शिश है बेटा सो उस वक्त देखो ये मन की चाल है कि हर वक्त कोई ना कोई चीज हमारे सामने रख के हमें भजन सिमरन से हटाने की कोशिश करे आप करते जाओ उस वक्त ध्यान लगा के करते जाओगे अपने आप मालिक बख्शिश करेंगे जी बाबा जी अगर हम किसी से प्यार करते हैं और उसको हम वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं करते उसको प्यार तो कभी भी एक्सप्लेन नहीं करते और वो हमारे प्यार को नहीं समझता तो क्या शब्दों में बताना जरूरी है बेटा सच्चा प्यार कोई समझ ही नहीं सकता असी तां जिस्मानी प्यार करते हैं जो असल प्यार है वो लफ्जों के दायरे में नहीं आ सकता आप लफ्ज इस्तेमाल करेंगे उसका दायरा ही छोटा करके बैठ जाएंगे बेटा जो गहराई प्यार की होती है वो लफ्जों में नहीं बयान की जा सकती बाबा जी आम तौर पर सत्संगां दे इह कहा जांदा है कि जदों सतगुर नामदान देंदे आ ते जीव नूं नाम दे नाल जोड़ देंदे आ लेकिन जीव नूं पता नहीं चलदा कि भी वह जुड़िया है कि नहीं ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਜੁੜੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜੰਮ ਆ ਲਿੱਤਾ ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਬਾਣੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਆਤਮ ਮੇ ਰਾਮ ਰਾਮ ਮੇ ਆਤਮ ਚੀਨਸ ਗੁਰ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿ ਆਤਮਾ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਹੈ ਮਗਰ ਇਸ ਭੇਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਸੋ ਆਤਮਾ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬੇਟਾ
ਸੋ ਇਹ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਾਗਰਤਾ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਸਕੀਏ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਇਆ ਦਾ ਪਰਦਾ ਛਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪਰਖ ਮਾਇਆ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਾਗਰਤ ਆਊਗੀ ਬੇਟਾ। ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਅੰਧੇਰੇ ਆ, ਅੰਧੇਰਾ ਔਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਇਹ ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ। ਅੰਧੇਰੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜਾਗਰਤਾ ਹੈ ਔਰ ਅੰਧੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਭਟਕ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੂਸਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰੂਪੀ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਹਿਰਾਂ ਹੁੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰ ਕਦੀ ਇਹ ਜਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਤਨਾਮ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕਤਰੇ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਹੀ। ਆਪਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਿਸਮ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸਮ ਹੈਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਮਗਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਆਪਾਂ ਉਸ ਆਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਾਂਗੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਔਰ ਮਾਲਕ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਦਰਜਾ ਸਿਰਫ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਭੀਖਾ ਭੂਖਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸਭ ਕੀ ਗਠੜੀ ਲਾਲ, ਗਿਰਹਿ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਤੇ ਤਾਤੇ ਵਏ ਗੰਗਾਲ। ਸੋ ਪਹਿਚਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਰਿਅਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬੇਟਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ 2 ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੈਠਦੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬੇਟਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ 2 ਵਜੇ ਹੀ ਉੱਠਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਮਨ ਵਿੱਚ ਤਾਜ਼ਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਧਿਆਨ ਲਗਾਉਣਾ ਵੀ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਾਜ 9 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ 1.5 ਘੰਟਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ ਕਿ 7 ਵਜੇ, 7 ਵਜੇ ਤੋਂ 2.5 ਘੰਟੇ ਪਿੱਛੇ ਲੈ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ 5 ਵਜੇ ਜਾਂ 4:30 ਵਜੇ। ਸੋ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਦੋਂ ਉੱਠਣਾ, ਨੀਂਦ ਵੀ ਪੂਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾ ਲਓ ਕਿ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੀਏ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਔਰ ਖੁਸ਼ ਵੀ ਰਹਿਤੀ ਹੂੰ। ਡੇਰਾ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਨੇਚਰ ਕਿਓਰ, ਬਿਆਸ ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਰੇ ਕੋ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ, ਔਲਵੇਸ ਕੀ ਸਾਰਾ ਡੇਰਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਤਾਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ। ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸਭ, ਔਰ ਡੇਰਾ ਆਪ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। आप फिर पहले हैं जो कहते हैं कि सभी मेरे से प्यार करते हैं और किसी को कोई गिला शिकवा नहीं। यहाँ पे आपने यही सिखाया कि खुश रहो और शुक्र शुक्र। मैं तो बहुत सिखाना है पर सिखदा कोई नहीं ना। चलो एक तो है जिन्हें सिख लिया। हाँ। करना ही चाहिए बाबा जी। हाँ। भजन से मतलब चलो अपना अपना सब करते हैं, लेकिन खुश भी रहना चाहिए और शुक्र भी करना चाहिए। बहुत चंगा, थैंक यू बाबा जी। थैंक यू, बहुत अच्छा मौका दिया आपने। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹੋ, ਬਿਨ ਤੁਦ ਹੋਰ ਕੁਛ ਮੰਗਣਾ, ਦੁੱਖ ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦਿਓ, ਦਰਸ਼ ਸੁੱਖ ਦਾਤਿਆ, ਮੇਰੇ ਉਤਰੇ ਮਨ ਦੀ ਭੁੱਖ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖ ਦੀ ਬਹੁਤ ਆਸ਼ਿਕ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅੱਖ ਵੇਖ ਕੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਅਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ 24 ਘੰਟੇ ਇੱਕੋ ਲਟਕ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਵੇਖਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਵੇਖਾਂ। ਬੇਟਾ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੰਗਣੀਆਂ, ਕਰਤੀ ਦੇ ਜ਼ਾਰ ਨਾਲ ਮੰਗਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਜਿਸਮਾਨੀ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਭਟਕ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹੀ ਜਿੰਨਾ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਇਸ ਰੂਪ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਲਗਾਇਆ, ਜੇ ਅੰਦਰ ਲਗਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਤੇ ਕਿਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੁੰਦੇ। ਜੀ ਦਾਦਾ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਰੱਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਦਇਆ ਕੀਤੀ, ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਰੱਖਿਆ, ਸ਼ਕਤੀ ਭਗਤੀ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਈ ਰੱਖਣਾ ਦਾਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਟਾਈਮ ਸੇਵਾ ਨਾ ਦੇ ਸਕਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਦਾਦਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਆਸਣ 'ਤੇ ਬੈਠਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ, ਜੋ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਆਸਣ ਸਾਨੂੰ, ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਸਣ ਗਰਦਨ ਨੀਚੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਆਸਣ ਉਹ ਨਹੀਂ ਭਪਣਾ ਪਾਉਂਦੇ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਨਾ ਬੜੀ ਗਿਲਟੀ ਜਿਹੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਈ। ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰੀ ਚੱਲੋ,
मकसद तो यह है कि जिसम तो उत्ते उठना है। हम जिवें जिवें जिसम तो उत्ते उठोंगे शुरू विच तां इह भावें अंग हैगी है, बाह ढिली हो जूगी, गर्दन नीचे गिर जूगी, जो भी है। तुसीं बच्चों नूं कदे देखो जदों टीवी देखते होंगे या कार्टून देखते होंगे है, उन्होंने देखा कदे कदे किसी तो ऐ होया हों कदे कुछ होया हों। सो फोकस की गल है बेटा, अपना ध्यान तुसीं अखां दे पिछे टिकाओ, की फर्क पैंदा गर्दन अगे है पिछे है उत्ते है नीचे है। दूसरा बाबा जी, जदों कोई लाइफ में ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाए या और अनहोनी हो जाए तो उस दिन बिल्कुल मन लगता नहीं सिमरन से, या बिल्कुल माइंड अपसैट चल रहा है। जिस दिन तुम बीमार होंगे हो को मैं उदन नहीं लिया मैं दवाई खानी, उदन तो जो सगो दवाई खाने की लड़ है ना जी जी। भजन सिमरन करांगे तो राहत मिलेगी, हिम्मत मिलेगी, और असं सोचते हैं कि अज मैं करना नहीं गा तो फिर यह उल्टी गंगा हो गई ना जी। उदन तो सगो ज्यादा करना चाहिए आप जी। बाबा जी थैंक यू, बाबा जी शुक्र करन दा सब बबल बख्श। थैंक यू बाबा जी दीती बाबा जी, तुम मेरे शुरू तो दया मेहर की हुई है। बाबा जी मेरा पहला सवाल यह है कि जिमें असं जानते हैं कि असी अपनी मर्जी ने कितने जन्म नहीं लै सकते, सानू परमात्मा ही है जो जिथे भेज सकते हैं, तो कई दुनिया च यही जगह है जिथे परमात्मा का कोई नाम नहीं लेंदे जां मांस मच्छी खाते ने, तो फिर उन्हों का तो यह मनुखी जन्म वेस्ट हो गया। बेटा वेस्ट कुछ नहीं होंदा, आपां जिथे भी जन्म लिता है मालिक ने कर्मा करके दिता जन्म, जिहो जे कर्म है उन्हों का हिसाब किताब तो देना ही है। जे तुसी पहला एक नैगेटिव जिंदगी जी है तो फिर इहो जे माहौल च जाके जन्म मिलेगा, पॉजिटिव हैगी है पहला तो ही संबंध मालिक नाल जुड़िया होया है तो चंगा सानू माहौल मिल जूगा। सो बेटा ये साड़ी करनी का नतीजा है, इस करके करनी नू आपां देख के करिए, हर वक्त पॉजिटिव रहिए, चंगे कदम चुकीए तो मालिक अपने आप बख्शिश करूंगा। ते बाबा जी मेरा दूजा सवाल है कि एक हाथी दे कीड़ी नू मारन दा पाप इक्को जिहा हुंदा है? बेटा दुनिया ना पंज तत्तां दी बनी हुई है, सिर्फ इंसान है जिहदे च पंजो तत्त मौजूद हैगे, फिर मैमल्स है जिन्हां विच चार तत्त है, जो अंडी दी जून चो जन्म लैंदे आ उन्हां विच तीन है, तो उस हिसाब दे नाल जो सजा अपने इंसान नूं मारन दी है वह सब तो ज़्यादा है, फिर घोड़ा है हाथी आ जाते हैं उन्हों का है, फिर जिहड़े अंडियां अंडे दी जून हैगी है। सो उस तरह सोसाइटी ने भी उहो जे नॉर्म्स बनाए हुए है, सो इस करके आपां तां घट तो घट कर्म पैदा करने हैं अपने वालों कॉन्शियसली, अपन कदे कोई यह जहाँ कर्म नहीं करना चाहिए जरा आके बोझ बन जाए। बाबा जी नामदान की बख्शिश करना, तो सब ते दया मेहर रखना, तो सब साथ सहना। My question is that in India, we talk about equality, but even the most educated Indian man grows up in a surrounding where women are the primary caregivers or women do most of the household chores. So in such a scenario, is it reasonable to expect to find a man who is actually going to be truly equal, or is this something that I should learn to compromise on a little? Peter, we have to learn to adapt ourselves to the situation. One is the ideal. Ideal is that it should be a 50-50 relationship where all the duties and all the chores should be shared. But nobody has an ideal. You don't have ideal parents. You don't have ideal circumstances. In a practical manner, we have to make do with what we have, na? So yes, there are men who love to do cooking and who will do the cooking and the housework and everything while the woman goes and works. But can you wait all your life to find such a man? So you have to make do with what is available. And no? How can I judge someone on this basis, or like how? Hey, beta, he should be a good human being. I won't say that he should be a satsangi or he should be this or that. If he's a good human being, you'll be happy. If he respects you, he respects what you stand for, you know, and you must do the same. It should not be just one-sided. Yeah. If you want him to respect your point of view, you have to learn to respect his point of view. And that's what makes it work. Marriage should be a 50-50 relationship where two people come together to be supportive to each other, to see life through. But for most of us, you know, we get married for the wrong reasons. We get married, we have different desires, different things in our mind, and those fade away with time. But if you see a good friend in the other person, then you complement each other. Thank you.
राधा सिंह, सतगुरु सच्चे पातशाह आपने बहुत कुछ दिया है और मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश हूँ। बड़ा कुछ आपने बख्शा है मालिक। अब तक जो लाइफ बीती है बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छी बीती है। और कहते हैं जिसको सतगुरु मिलिया तिनका लेखा नहीं बढ़िया, तो सतगुरु सब कुछ सफल हो गया। बस अब दो तीन चीज़ और चाहिए बाबा जी। एक तो सारा कुछ हो गया, हाँ दो तीन चीज़ें कितों जोड़ लिया वो सब आपसे ही मिल सकती हैं बाबा जी। एक तो सच्चा प्यार चाहिए बाबा जी। मैं महसूस करता हूँ मेरे अंदर सच्चा प्यार नहीं है, सारी संगत प्यार करती है। बेटा जो मालिक ने देना है पहले दे दिया है, मांगने की जरूरत नहीं है, सिर्फ जागृता की जरूरत है। परमार्थ भी हमारे हमें अपने अंदर से मिलेगी, प्यार भी अपने अंदर से मिलेगा, सब कुछ अंदर से मिलेगा। एक किताब में पढ़ा था बाबा जी, बाबा सावन सिंह जी ने बोला था कि ये प्यार मैं आप देता हूँ, तो प्यार तो आप ही दे सकते हैं सच्चे विश्वास। नहीं, मगर आपने एक एक लाइन तो पढ़ ली, अगली लाइन पढ़ी नहीं आपने। ये डॉक्टर जॉनसन ने पूछा था उनसे कि परमार्थ में सबसे जरूरी क्या चीज है, आपने कहा प्यार। तो उन्होंने कहा प्यार कहाँ से मिलेगा, वो कहते मैं देता हूँ। तो उन्होंने कहा मेरे को भी थोड़ी सी दे दे। तो उन्होंने कहा जैसे आप बाहर कामकाज करते हैं उसके एवज में आपको तनख्वाह मिलती है, तो वैसे ही जब आप भजन सिमरन करेंगे उसके एवज में आपको प्यार मिलेगा। एक विश्वास चाहिए बाबा जी, मेरे को लगता है मेरे में विश्वास की भी कमी है। मुझे विश्वास भी चाहिए। बेटा 100% विश्वास किसी नूं भी नहींगा, जिन्ना मर्जी अपन गल्ला नाल कह लिए, विश्वास हरेक दा कदे ना कदे डोलदा हैगा। बस वो ना डोले बाबा जी। कोई ना, तुसी बस अपना भजन सिमरन करोगे बेटा, विश्वास अंदरों बनूंगा, बाहरों नहीं बनता। एक बाबा जी और बात पूछनी थी, दूसरा क्वेश्चन कि जैसे आप जीव को चोला छोड़ने पे कैसे लेके जाते हैं और कैसे कहाँ कहाँ रखते हैं और किस हिसाब से? सबको ही फर्क पड़ता है, जब चोला ही छोड़ता है तो सबको ही पता कि किमें जाना है तो किथे जाना है। वो आगे की तो फिक्र है बाबा। हैं? आगे दी तो फिक्र करनी है। कैसे फिक्र है? थोनू फिक्र है जिस्म दा, जिस्म अगड़ी दे सपुर्द हो जाना है, जिस्म ने कदे नहीं जाना। तुसीं फिक्र करो आत्मा दा, और आत्मा दा फिक्र तां आऊगा जो तुसीं आत्मा तक पहुंचोगे। हाले तुसीं सिर्फ जिस्म दा फिक्र कर रहे हो, और जिस्म इत्थे रह जूगा, कदे नहीं जाना। बात की गल है बाबा, जिस्म तो बाद आप कैसे लेके आएंगे? आप तो पहुंचे नहीं आत्मा तक, जब आत्मा तक पहुंचोगे तब आत्मा का फिक्र होगा, और जब आत्मा का फिक्र होगा भाई मेरे, फिर भजन सिमरन बैठ के करोगे रात दिन। थैंक यू बाबा जी, इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी आपने। आई एम हियर सिंस मोर देन 2 months और ये मेरी लाइफ का सबसे बेस्ट टाइम है। लोगों के लिए होगा कोरोना, मेरे लिए मस्त टाइम है ये। नहीं यहाँ डेरे में क्या कोरोना है, किसी को कुछ दिक्कत आई यहाँ पे? यहाँ तो फर्क पड़ा किसी को? ये हमारे तो यहाँ रोजमर्रा की जिंदगी वैसे ही चल रही है बेटा। जी आई एम द लकीस्ट पर्सन राइट नाउ। ये तो महाराज जी की दया से हमने कोरोना को करोना में बदल लिया। जी अ फ्यू वीक्स अगो मुझे सपना आया था कि आप सपने बल्ले बल्ले बोल रहे थे और वी वर लाइक बल्ले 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 बल्ले, फिर आप चले गए। इस वक्त बेटा जब मैं सबको देखता हूँ ना, पता नहीं बल्ले बल्ले कब होगी, अभी तो वो सारे थले थले ही हैं। हाँ एंड द नेक्स्ट डे आई गॉट टू हियर कि वी वुड रियली बी एबल टू टॉक टू यू। एंड माई फर्स्ट क्वेश्चन इज कि बाबा जी, कभी कभी मैं ना वॉक कर रही होती हूँ तो मैं ऐसे ही आपसे दिल से ही बातें करती रहती हूँ, तो क्या वो भी सुनते हो? आप क्या समझती हैं सड़क से बात कर रही हैं आप? मन में कुछ होगा तभी तो बात करती हैं। तो आप सुनते हो? हैं? आप सुनते हो? ये थोड़ी बताऊंगा मैं बेटा, अगर मैं सबके दिल की बात सुनने लग पड़ा ना तो यहाँ भी तबाही मच जाएगी। के बाबा जी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मुझे गुस्सा बहुत ज्यादा आता है और उस गुस्से को कंट्रोल नहीं मैं कर पाती। अगर ज्यादा तो जब गुस्सा आता है तो मैं ऐसा क्या करूँ कि मेरा गुस्सा ही चला जाए? मैं गुस्सा करूँ आपसे? गुस्से हूँ आपसे मैं? नहीं। तो फिर आप क्यों किसी से गुस्से होती है बेटा? Circumstances, कोई ऐसा circumstance नहीं बेटा। जो चीज बेटा प्यार से हो सकती है गुस्से से नहीं हो सकती। ये ठीक है मैं बथेरा कर लेना अपना गुप गुबार सारे आंदे होते हैं, मगर उसका एक मकसद होता है। अभी आपका कोई मकसद नहीं है जिसमें आप करें, और ज्यादातर देखो माँ बाप के ऊपर ही निकालते हैं, किसी और के ऊपर निकालेंगे वो वापस उतनी सुना देगा, क्योंकि हमें मालूम है माँ बाप ने वापस जवाब नहीं देना। तो इसलिए हमें तो और प्यार करना चाहिए बेटा। yes.
बाबा जी थैंक यू सो मच। प्रॉमिस करो कि आगे से मैं सिर्फ प्यार करूंगी। प्रॉमिस। थैंक यू सो मच बाबा जी, आपकी स्माइल बहुत अच्छी है। बाबा जी मेरा पहला प्रश्न ये है कि जब सुना है जब इंसान का बुरा वक्त आता है तो उसकी बुद्धि जो होती है भ्रष्ट हो जाती है, तो उस समय में क्या करना चाहिए? बेटा देखो, अगर शुरू से हम परमार्थ के साथ जुड़े होंगे तो हमारे लिए क्या अच्छा है तो क्या बुरा है। बेटा कर्मों का हिसाब किताब है, कर्मों के हिसाब में उतार चढ़ाव तो होगा ही, मगर हमने ऐसी अवस्था बनानी है बेटा कि हमने परख नहीं करनी। अगर उसने इतना कुछ अच्छा दिया है तो थोड़ा सा अगर हमारी जिंदगी में ऐसा वक्त भी आ गया तो हमने तो उसको भी वैसे ही मानना है कि ये भी हमारे लिए अच्छा है। बेटा विश्वास नहीं छोड़ना चाहिए, मालिक को याद रखो, वो हर वक्त सहारा देगा कि हम सही रास्ता अपनाएं। बाबा जी मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है कि मैं बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग करती हूँ जिस वजह से मुझे बहुत स्ट्रेस होता है। बेटा सोचने के साथ मन के ऊपर बोझ बढ़ता है, किसी हद तक कर सोचना चाहिए, बगैर सोचे समझे कोई काम करेंगे तो वो भी ठीक नहीं होगा, मगर किस हद तक? अगर सारी उम्र मैं सोचता ही जाऊं और कदम ना उठाऊं तो वो भी ठीक नहीं है, तो बैलेंस रखें, किसी हद तक सोचा फिर करने। बाबा जी अपनी दया मेहर बनाए रखना, अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो उसे भूल के माफ कर देना। थैंक यू फॉर एवरीथिंग, फॉर गिविंग मी एवरी सपोर्ट। बाबा जी माई हस्बैंड विल बी जॉइनिंग हिज शिप सून, कंडीशन आई एम हैविंग सम फियर इनसाइड। क्यों बेटा? चिंता ताकि कीजिए, जुआन होनी होए बेटा, हर एक इंसान अपनी किस्मत लेके आंदा है ना, उन्हें किस्मत नाल चलना है बेटा। हुण आपां जे फिक्र करिए तो आपां तां घर तो बाहर भी नहीं कदम चुक सकते बेटा, क्योंकि आपां नूं तो पता ही नहीं की हो जूगा, हर एक कदम दे नाल कुछ ना कुछ हो सकता है। सो इस करके बेटा अपन थोड़ा जा विश्वास रखना है और जिंदगी नूं लैना जिवें आंदी हैगी है। जे रोज सूरज निकलूगा तो दुनिया तो तप के खत्म हो जूगी, रोज बारिश पवेगी तो डुब जूगी। सो इस करके सूरज का भी अपना मकसद है, तो बारिश का भी अपना मकसद है बेटा। सो इस करके जिंदगी का जो उतार चढ़ाव है ना, वो अपना उस लहजे नाल लेना है, मालिक का हुक्म मन के बेटा। विश्वास रखांगे वो सहारा देगा कि आप हर एक चीज से निकल सकते हैं। बाबा जी वन ऑफ माय फ्रेंड शी इज हैविंग सम फैमिली प्रॉब्लम, सो डू यू वांट टू सेंड सम मैसेज फॉर हर? बेटा जल्दबाजी ना करो, हर एक चीज नु वक्त दियो बेटा। जल्दबाजी विच ना शुरू शुरू विच सारियां दे बेटा एकदम नहीं कोई रिश्ता निभ जांदा, रिश्ते वक्त दे नाल कट्ठे होंदे है और तां सानू एहसास होंदा है कि ये साडे वास्ते किन्ने जरूरी है। बेटा पेशेंस रख के अपने वल्लों जिम्मेवारियां पूरियां करो और प्यार विच बहुत ताकत है बेटा। थैंक यू फॉर इट। हां बाबा जी माय फर्स्ट क्वेश्चन वाज दैट माय वाइफ ऑलरेडी आस्क्ड दैट आई हैव टू जॉइन द शिप एंड शी वाज टू मच वरीड, शी वाज टेकिंग टेंशन एंड थैंक्स फॉर अश्योरिंग हर। तो हस्बैंड टेंशन देंदे क्यों बीवियां हैं? सर रिगार्डिंग माय प्रोफेशन आई हैव टू गो इन प्रेजेंट सिचुएशन बिकॉज़ द कंपनी। नहीं वो तो ठीक हैगा, वो भी समझती है, वो नर्स हैगी, उन्हें भी समझदा है कि हो सकता है का। सो इस करके थोनू तसल्ली देनी चाहिए है, आदमी तो चुप करके बाय करके तुर जाता है। सो जे तसल्ली देके जाएगा क्यों फिक्र करूंगी। ओके एंड माय सेकंड क्वेश्चन इज ड्यूरिंग मेडिटेशन सिंस माइंड नोज दैट इट हैज टू सी द डिवाइन लाइट एंड लिसन टू द सेलेस्टियल साउंड, नाउ व्हेन ट्राइंग टू कंसंट्रेट बिटवीन द आई सेंटर द माइंड स्टार्ट क्रिएटिंग इट्स ओन इमेज ऑफ द लाइट, so it becomes difficult to differentiate what I'm saying is the reality or it's just an image created by my mind. Yeah, but you should not try and analyze whatever you can see, just let yourself go with that. Theek hai na? These are symbolic things, so don't analyze, just let yourself go with that. Now we can only go up to a certain extent, after that it is with his grace.
ਸੋ ਆਪਣੇ ਬਸ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸਿਮਰਨ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਸਿਰਫ ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਸੋ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਧਿਆਨ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਜੋ ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਉਹ ਹੀ ਖਿੱਚੂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬਸ ਅਟੈਚ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਟੂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ, ਲੁੱਕ ਇਨ ਟੂ ਦਾ ਲਾਈਟ ਐਂਡ ਦੈਨ ਜਸਟ ਲੈਟ ਯੋਰ ਸੈਲਫ ਗੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ। एज अ पेरेंट्स हम अपने बच्चों की किस तरह से परवरिश करें ताकि वो अच्छे और सच्चे इंसान बनकर सही मार्ग पर चल सके। बेटा आप अच्छे उदाहरण बने, बच्चे के लिए तो माँ बाप सब कुछ होते हैं ना, तो वो सब कुछ माँ बाप का देखता है, तो उसके मन में ड्यूअलिटी नहीं आनी चाहिए कि सही क्या है गलत क्या है। अच्छा उदाहरण बनेंगे वैसी ही उसकी नींव बनेगी, सही रास्ते पे चलेगा बेटा। उनकी दिनचर्या पर कितनी निगरानी रखे एज अ पेरेंट सर? जितनी रख सकते हो। अपनी मेहर और बख्शना राधा स्वामी सच्चे सच्चा सच्चे पाशा। मैं सुनिया थी कि कोरोना जड़ा का परोना बन के आया, लेकिन परोना कुछ ज्यादा ही लंबा हो गया, हूं इन्हू टोरो। क्यों होर की बाबा जी, संगत ही नहीं हैगी, सत्संग सारे बंद हो गए, संगत जारी तरस रही है आप जी के दर्शन वास्ते। तुसी अपना ख्याल रखो तो तुसी तो नहीं सच्चे पातशाह, जब तक संगत नहीं आएगी संगत सारी दुनिया का दर्द मेरे दिल में है। सच्चे पातशाह सारी दुनिया का दर्द आपसे ही लगा है, सारी दुनिया का दर्द सर आपने सुनाया होगा। नहीं तो मैं तो बड़ा खुश बैठा, तोड़ोगे तो डेरे संगत आएगी वास्ते। तोड़ो, मालिक जो भी दिंदा चंगा दिंदा है। इंसान भटक गया, इंसान गलत पासे चले गया, असी कदर नहीं की, इस करके बीमारी साढ़े उत्ते आई है। हुण तुसी अपनी सेहत का ख्याल ना रखो, की होगा, कुछ ना कुछ तो होगा ही ना। तो हुण असी जद दुनिया का ख्याल नहीं रखिया, असी इनवायरमेंट का ख्याल नहीं रखिया, कदे अग्गां जला लेंदे हैं, कदे पेड़ां नूं कट के पासे मार देंदे हैं, तो फिर यही चीज़ां आणगियां बेटा। ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਲਿਕ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਮਝੀਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲੀਏ, ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਿੱਖੋਗੇ ਨਹੀਂ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੂਗਾ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਿਖਾਉਣਾ ਵੀ ਆਪਨੇ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਬਾਬੇ ਨੇ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਆਮਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ, ਬਾਕੀ ਬਾਬਾ ਕਰੇ ਸਾਰਾ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਾਲਿਕ ਆਪ ਹੀ ਹੈਗੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਾਲਿਕ ਮੂਲੀ ਨਹੀਂਗਾ। ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਸੰਤ ਮਤ ਵਿੱਚ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ, ਜੈਸੀ ਕਰਨੀ ਵੈਸੀ ਭਰਨੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਕਿ ਜੀ ਮੈਂ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦਾ ਰਹੂੰਗਾ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਬਹਿ ਕੇ ਮਾਫ਼ ਕਰੂਗਾ, ਇਹ ਬਾਬਾ ਬੜਾ ਡਾਢਾ ਹੈ ਸਰ। ਬਾਬਾ ਡਾਢਾ ਨਹੀਂ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਨੇ ਕਹੂਗਾ ਚੱਲ ਫਿਰ ਭੁਗਤ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਾਬਾ ਡਾਢਾ ਬਾਰੂ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਬੜਾ ਨਰਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਦਇਆ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਆਪ ਜੀ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹੋ। ਦਇਆ ਮੇਰੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਇਸ ਪਰੋਨੇ ਨੂੰ ਤੋਰੋ ਜਲਦੀ। ਤੂੰ ਕੌਣ ਮੈਂ ਖਾਮ ਖਾ ਹੈ? ਉਹ ਭਾਈ ਮਾਲਕ ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹੀਏ ਆਪਾਂ, ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਭਾਣਾ ਹੋਊਗਾ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਮਝੂਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੂਰ ਕਰ ਦੂਗਾ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਬੱਚਾ ਜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਦਿਓਗੇ ਕਿ ਜਾ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਹੈ? ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ ਨਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਉਹੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਗਿਆ ਬੇਟਾ। ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬੇਟਾ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਦੇ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖ ਲਿਆ ਬੇਟਾ? ਆਪਾਂ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੇਦਭਾਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੇਦਭਾਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਸਿੱਖਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਾਲਿਕ ਕੀ ਕਰੇ? ਮੱਲੋ ਮੱਲੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੱਥ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੱਥ ਤਾਂ ਜਲੂਗਾ ਨਾ, ਫਿਰ ਸਿੱਖੀਏ ਆਪਾਂ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਗਲਤ ਕਵੇ ਔਰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਤੇ ਉਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੇ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ? ਜੇ ਇੱਕ ਬੇਵਕੂਫ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋ ਜਾਣੇ ਬੇਵਕੂਫ ਨਹੀਂ ਬਣਨੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਉਹ ਆਪਣੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਆਪਣੀ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਹੈਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਣਪ ਦਿਖਾਓ, ਉਸ ਵਕਤ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਜੋ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾਉਂਗੇ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗ ਲਏ, ਮਗਰ ਜੇ ਉਸ ਵਕਤ ਆਪਾਂ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਗੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵੱਧ ਜੂਗਾ ਬੇਟਾ।
और बाबा जी पार्शियलिटी क्यों होती है गर्ल्स ते बॉयज हर हर टाइम मेरे मैं आया तो नहीं पार्शियलिटी करता नहीं बाबा जी डेरे विच बाहर सारी जगह पार्शियलिटी होती है बेटा पुराना जो चलता आ रहा सिलसिला हुन वक्त तो लगता है ना उन्हें बदलने विच मगर इतने तो मैं ये देख रहा कि बीबियाँ हूँ ज़्यादा तकड़ियाँ हो रही हैं मैनू तो हूँ फिक्र पै कि मैं दूजी किताब लिखा मैनज इंपावरमेंट वेमन तो बहुत इंपावर हो गई हैं नहीं थैंक यू बाबा जी थैंक यू फॉर एवरीथिंग बाबा जी बहुत वधिया स्कूल दिता बाबा जी पेरेंट्स और डेरे विच रहने का मौका दिता थैंक यू बाबा जी बाबा जी सच्चे पातशाह मेरी कोई औकात नहीं कि मैं ताड़े सामने खड़ा हो सका ये ताड़ी बख्शिश है ताड़ी कृपा है कि मैं ताड़े सामने तुसी मैं खड़े होने के काबल बनाया जी नहीं बेटा आप इन चीज़ों क्यों पहने हैं औकात तो किसी की भी नहीं बेटा ना मेरी औकात है ना किसी होर की है सो इस करके आप इन चीज़ों क्यों पहना बेटा आप सारे देखो बेटा डेरे च कोई वड्डा नहीं कोई छोटा नहीं गा इतने सारे ही सेवादार है ये ठीक है किसी ने अगे लगना पैंदा हैगा बाकी आपा मैं भी सेवा कर रहे हैं तुसी भी सेवा कर रहे हैं थोनू एक होर तरह की सेवा दिती भी है मैंने दूजी तरह की सेवा दिती भी है मगर फर्क तो कोई नहीं ना और कट्ठे होके बेटा इतने इस संत मत विच कोई अगे नहीं लग सकता तो कोई पिछे नहीं लग सकता इहदा सारा काम आपा कट्ठे चल के करना है और जे इकट्ठे कर चल के करांगे एक ताकत बन जावांगे तो जे कोई अगे होगा कोई पिछे होगा तो बेटे फिर काम उस तरह रह जाऊ अपना सच्चे पातशाह ये ताड़ी वड्याई है ताड़ी बख्शिश है कृपा है कि ये सारा माहौल जिहड़ा डेरे दा सच्चे पातशाह कि बाकी भी बाहर ऑल ओवर वर्ल्ड दे विच दुनिया खास करके इंडिया इसे तरह का कि माहौल बन जाए साहब जी तो मैं समझदा कि इस दुनिया का भारत तारा तुसी कर सकदे सच्चे पातशाह देखो माहौल एक जना नहीं बना सकता माहौल सारे जे आपां चंगा सोचांगे तां माहौल बनूगा बेटा नहीं तो घर दे चार जी नाल नहीं चलदे सो ये थोड़ी वडियाई है थोड़े प्यार दी वडियाई है कि अपना सारा काम चल रहा हैगा जे थोड़े प्यार दी वडियाई ना होवे मैं जो मर्जी कही जावां किसी ने मननी है गल सो ये तो बेटा कट्ठा हैगा कट्ठे चल के मोढ़े नाल मोढ़ा ला के बेटा आपां ये कार्ज पूरा करना है जिदन जे उन्हों आपा ज्यादा अगे करता ना तो उसकी तो चाल ही यहोजी होगी कि आप फड़ ही नहीं सकते सो इस करके आपा तो एक दूजे की मदद करते हुए एक दूजे के नाल चल और जे आप फर्क नहीं रखांगे महाराज जी ने आपां नूं देखो जातां तो कढ़िया धर्मां तो मजहबां तो सब चीज़ों तो आपां नूं उत्ते चुके सो आप होर कोई नवा फर्क नहीं बना के बह जाइए आप सारे इको जिके हैं मालिक दे अगे सारे उहदे बच्चे हैं मालिक दे अगे कोई फर्क नहीं हो सकता जे वह फर्क करूगा फिर साड़ी भगती दे काबल नहीं गा फर्क असी कीता है पहचान दे नाल जिन्हें उन्हें पहचान लिया उन्हें आप गुरमुख करार कर दिता जो मन के अधीन है वह मनमुख करार कर दिता बस इन्ना ही फर्क है सच्चे पातशाह जी ताड़ी कृपा दे नाल ये सारा कुछ बहुत वधिया मैं फिर मेरी कृपा से आ गया वो मेरी सर, कोई कृपा नहीं गी सर कृपा ताड़ी है तुसी मन जाना हम कबीर साहब की बाणी है ना हम किया ना कर सकेंगे ना कर सके शरीर जो किच किया सो हर किया भयो कबीर कबीर करन वाला या मालिक है या तुसी हो वो मेरी मोर लग के मैनू शाबाशी मिल जाती है मैं की करदा काम तो तुसी करते हो सारे की करनी है एक बाबा जी मेरी पता नहीं मैनू डाउट है जा मेरी शंका कह लो मैं जदों देखदा मैनू बचपन की मैं अपनी सारी जिन्नी मैं हिस्टरी अपनी याद है ना जी मेरी इनलाज फैमिली बाद विच बनी उस तो पहला मेरे नानके मेरे दादके सब बाबा जी ताडे प्यार दे नाल ताडे नाल जुड़े हुए आ और मैं मुड़ तो ही महसूस करते रहे चाहे मैं गुरुद्वारे भी जाता रहा सच्चे पातशाह मैनू ताडा ही चेहरा नजर आता ताडे तो अलावा कुछ नहीं नजर आता सच्चे प्यार है ना अपने प्यार की भावना है बेटा जिदे नाल प्यार होवे हुण आपां रिश्ते अलग अलग जोड़े हुए है किसी ने
माँ बाप नाल जोड़िया हुआ, किसी ने अपने पति दे नाल, किसी ने अपनी बीवी दे नाल, जिस चीज़ का ज़्यादा मन के उत्ते प्रभाव होगा कि उही दिखाई देगा बेटा। बख्श लो सच्चे पातशाह, मैं इन्ना भुलन हार हाँ कि मैं इन्नी औकात नहीं मेरी, मैनू मैं महसूस नहीं कर सकता अज जो मैनू तुसी मौका दिता, मैं ये एबल नहीं हाँ सर, मैं ये एबल नहीं हाँ। करोना का खेल है ना, वो भाई साहब कहते करोना दूर हो जाए, जे दूर हो जाती तो फिर मौका ही नहीं मिलना सी आपां नूं। हरेक चीज़ का देखो फायदा नुकसान होंगे, आप देखना कि सानू तो फायदा हो गया ना, सोमवार तो खुश होना चाहिए है। तुसी बाबा जी कुल मालिक जी, इन्ना सारे ऑफिसर साहबान ते ताड़ी किरपा है, तुसी इन्हां कोल इन्नी वधिया सेवा लै रहे जी, सारी संगत कोल सेवा लै रहे जी, और मैं ये चाहना कि बाबा जी तुसी आप भी खुद अपनी सेहत का ध्यान रखो। असि ओ मेरी सेहत नूं की होया है, सच्चे पातशाह की है मेरी सेहत नूं दस। बख्श लो सच्चे पातशाह जी, इसे तरह संगत ते पूरी संगत ते कायनात ते पूरी दया मेहर बनाई रखने सच्चे पातशाह जी, राधा सच्चे।